ہمایوں کبیر اس کے کمپوزر ہیں اور ہمایوں کی دوستی میرے ساتھ چند ہفتوں پہلے ہی ہوئی. بہت اچھا لگا ان کو مل کر, کیونکہ گانے بنانے والے بہت ہیں پر تہذیب اور تمیز سے پیش آنے والے بہت کم. تو آج کے دور میں تو پہلے ان کے گانے سننے کے پہلے وہ ہم سے ملے اور ہمیں بہت اچھا لگا. ایز اے کمپوزر آلسو ہی از ویری گڈ, پکے ہیں. ان کی پوئٹری بھی الگ الگ رائٹر سے وہ لکھواتے ہیں جو ان کو پسند ہے, اور ہمارے رائٹر تو قزاقستان سے یو نو ہیں, اور ہی از اے ویری بزی اینڈ وائٹ کالرڈ پرسن. بہت مزہ آیا ریکارڈنگ کرنے میں بھی, کیونکہ لائک سم آف دا نیو ایج کمپوزرز وہ پہلے سنگر کو ٹیون بھیجتا ہے تاکہ سنگر کمفرٹیبل ہو کر آئے اور اس کا اپنا کرائے, ورنہ آج کل تھوڑا سا انکمفرٹیبل ہو یہ جاتا ہے کہ ہم ایک لفظ یا ایک لائن گانے کے پہلے کمپوزر کہتا ہے سر ہم کو اس طرح سے چاہیے, ویسا چاہیے, ویسا چاہیے. تو ہم اکثر پھر کہتے ہیں کہ پھر ہم کو کیوں بلایا, آپ ہی گا لیتے اگر آپ کو سب کچھ پتا ہے. تو یہ ایکسپیرئنس ہمایوں سے نہیں ہوا, بالکل کمفرٹیبل ہوئے ہم, اس لیے گانا جس طرح سے ہوا ہوا آدھے گھنٹے پونے گھنٹے میں گانا ہو گیا ہمارا ریکارڈ. آج کل نئے گانے بہت ہی کم دیکھے جا رہے ہیں, ریمیک کا بہت ہے. جی ایز اے سنگر آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ اٹس ایبسولیٹلی فائن. یہی حال ویسٹ میں بھی ہے کہ گانے پرانے گانے آپ کور کر رہے ہیں پہلے سے بھی, اور یہ چیز ویسٹ میں 70s سے ہو رہی ہے. آپ کس طرح سے کور کرتے ہو وہ الگ مدعا ہے. تو پرابلم یہی ہے کہ خریدار جو ہے وہ تھوڑا تھینک یو ہو گیا ہے, کیونکہ آج ہمارے پاس اتنے خوبصورت کمپوزرز پہلے گولڈن ایرا کے ہوئے ہیں, ڈائریکٹرز ہوئے ہیں, ایکٹرز ہوئے ہیں. پیپل جو خریدتے تھے ٹیونز, جو پیسہ لگاتے تھے, وہ جوہری تھے, وہ سنتے تھے اور کہتے تھے مجھے یہ چاہیے. اس لیے ہمارے پاس اتنے خوبصورت گولڈن ایرا کے 50s سے لے کے 90s تک گانے ہمارے ہیں. 70s تک کچھ کہیں گے ایرا گولڈن تھا, پر میں کہوں گا 80s اور 90s ندیم شرون, اے آر رحمان صاحب جب آئے تب بھی بہت اچھا میوزک ہوا, کیونکہ پرانی نسل کے لوگ تھے, پیشنس تھا, فاسٹ فوڈ نہیں تھا اور فیس بک اور ٹویٹر نہیں تھا. تو لوگوں کا جو ان کا جو ڈسٹربنس نہیں تھا ان کا, یو نو یو کوڈ کیپچر دیئر اٹینشن فار اباؤٹ ہاف این آور, ون آور. تو سٹنگز باقاعدہ ہوتی تھی, گانے سنتے تھے لوگ 10-15 بار. یہاں تو یہ بھی ہو رہا ہے کہ اچھا یہ گانا میں گھر لے جاتا ہوں, آئی سی اف مائی ڈرائیور لائکس اٹ اور اف مائی میڈ سرونٹ لائکس اٹ, تو پھر گانے ایسے ہی ہوں گے. پھر اس کے ایک لائن گنگنا کے بتائیں گے. انگلیاں انگلیوں سے یوں الجھ گئی زندگی کی مشکلیں, زندگی کی مشکلیں سب سلجھ گئی. انگلیاں انگلیوں سے یوں الجھ گئی. غزل ہے پر ماڈرن آرکسٹریشن کے ساتھ. نام ہے براؤن اکھا, اس میں ایک رومانٹک سانگ ہے اس کا نام ہے انگلیاں, اور ایک سانگ ہے توشی رینا کا اور پنجابی ٹس ہے وہ, اس میں مطلب شادی بیاہ میں ایسے مطلب چلا سکتے ہیں, بہت اچھا سانگ ہے وہ بھی. اور ایک سنگر ہے ساویس ہے اور ان کا بھی سانگ بہت اچھا ہے, ایسے مطلب ڈانسنگ ٹائپ کا بہت اچھا ہے وہ سانگ بھی. نیو سنگر ہے اور میرا فیوریٹ سانگ ہے انگلیاں, رومانٹک سانگ. کس نے کی ہے یہ تو بتاؤ. انگلیاں دیکھیے تو مت لگا رہے, سامنے ہی ہے دکھ ہی رہا ہے. براؤن آنکھیں ہیں, براؤن آنکھیں ہیں. سونیا کی ہے کہ نہیں یا ان کی بھی براؤن براؤن آنکھیں ہیں؟ ٹائٹل جا رہا ہے. چلیے اس گانے کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کو یہ گانا کیسا لگا؟ یہ گانا تینوں گانا بہت اچھا ہے, بٹ جو رومانٹک سانگ ہے وہ بہت اچھا ہے اور بہت اچھے سے سنگنگ کیا ہے, اور وہ تو بہت اچھے سنگر ہے سب لوگ جانتے ہی ہیں. بھی بہت اچھا جو ٹیزر میں نے دیکھا ابھی تک, میں بھی بے صبر ہوں کہ میرے گانوں کو گانے کو 3.5 منٹ میں کیا کیا ہوا ہے, کہاں تک گیا ہے. لوگ بولتے ہیں کیا آدمی پانی والا ہے لیکن یہ تو گانے والا ہے.
बहुत अच्छे हैं कुणाल गाजे वाले, मतलब सभी लोग जानते हैं, मैं तो नहीं, सभी आप भी जानते हो, बट बहुत अच्छा सिंगिंग किया है और गाना भी बहुत अच्छा है, और जो म्यूजिक डायरेक्टर है वो भी बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे अच्छे सॉन्ग गाने लेके दिए। क्या नाम उनका? और हुमायूं कबीर है, बहुत अच्छे म्यूजिक डायरेक्टर हैं और उन्होंने भी अच्छे अच्छे सॉन्ग दिए हैं। पहला एल्बम किया था, आपको कैसा लगा एल्बम करते हुए? मुझे बहुत अच्छा लगा फर्स्ट सॉन्ग करके, फर्स्ट सॉन्ग किया और बहुत अच्छा लगा मुझे, और बहुत अच्छे अच्छे सिंगर मिले और म्यूजिक डायरेक्टर बहुत अच्छे थे और गाने भी बहुत अच्छे हैं। क्या आगे भी म्यूजिक एल्बम में आपको इंटरेस्ट है, करते रहोगे? और आगे अभी प्लानिंग है, मूवी बना रही हूँ मैं आगे, अभी उसके बाद में देखते, एल्बम तो करेंगे वो तो है, बट इसके बाद अभी एक एल्बम के बाद मूवी की प्लानिंग कर रहे हैं। एक न्यू सिंगर पे पिछले हुए हैं कुणाल जी, तो क्या कहेंगे आप न्यू कमर के लिए? मल्लिका शेरावत और इमरान भी नए थे जिनको मैं मिला भी नहीं था, तो मेरे लिए गाना बहुत इम्पॉर्टेंट है, और मुझे कहा गया था कि सोनिया इज़ गोइंग टू बी द लीड एंड शी इज़ आल्सो वेरी गुड एथलीट। बहुत कम लोगों को पता है कि एज शी इज़ नॉट ओनली अ प्रीटी एक्ट्रेस बट शी इज़ आल्सो एथलीट, सो यू कैन आस्क हर अबाउट दैट लिटिल लेटर। उमलिया के जगह इसका नाम बताओ, ओ सोनिया होते तो कैसा लगता है? व्हाई नॉट, कैसा गुनगुनाते? सबसे पहला गाना मेरा वो हमदम सुनिया ही था। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू, थैंक यू। हुमायूं भाई कहाँ है? हुमायूं भाई बुलाओ, हुमायूं सामने देखे, सामने देखे, सामने देखो, अरे वो अरे हुमायूं भाई कहाँ है? डायरेक्टर साहब आप अपने बारे में बताइए, अपना इंट्रोडक्शन खुद दीजिए। अरे तब मैं हुमायूं कबीर, मेरा क्या इंट्रोडक्शन है, आज से मेरा इंट्रोडक्शन है कुणाल भाई तोची भाई, बस यही मेरा इंट्रोडक्शन है। सुना है कि यह आपका पहला म्यूजिक एल्बम का ब्रेक है, ये बात कहाँ तक सच है? ये बात बिल्कुल सच है कि मेरा पहला ब्रेक है, और कहते हैं ना जैसे आदमी को देखने के लिए दो आँखें चाहिए, चलने के लिए दो पैर चाहिए, और कुछ भी करने के लिए दो हाथ चाहिए, तो मुझे अल्लाह ने एक साथ दो हाथ दिए, कुणाल भाई तोची भाई। ये क्यों नहीं बोलते कि मेरा राम लखन है? मैं राम लखन तो नहीं कहूँगा, ये दोनों मेरी राखी हैं। आपके बारे में कहा जाता है कि यू आर मल्टी टैलेंटेड पर्सनालिटी, कभी आप मॉडल रहे हो, कभी आप एक्टर रहे हो, कभी आप म्यूजिक डायरेक्टर रहे हो, तो आपको क्या क्या करने का शौक है? देखिए वन शॉट ये कहूँगा कि बहुत बड़ा फ़ैन हूँ किशोर दा का, और कहते हैं ना हम लोग तो नकल भी नहीं कर पाते उनके गाने, उनकी कंपोजिशंस, उनकी एक्टिंग, बस बचपन से उनको देख के बड़ा हुआ, तो वो सारी चीज़ें अंदर पेवस्त हो गई, और अब मेरे दो भाइयों का सहारा लेकर चल रहा हूँ मैं। यार बढ़िया है, उनके शान में आप गुस्ताखी कर रहे हो, आज उनका जन्मदिन है, उनको मुबारकबाद। हाँ, आज किशोर दा का जन्मदिन है, और हम पूरे हिंदुस्तान को आप लोगों के माध्यम से मुबारकबाद देंगे, और बल्कि मैं तोची भाई और कुणाल भाई से भी गुजारिश करूँगा कि इस बाइट के आखिर में किशोर दा को ज़रूर हम लोग श्रद्धांजलि दें। दो लाइन बात, इस एल्बम में कितने गाने हैं और किस मूड के हैं? इस एल्बम में गाने तो वैसे छः हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल हम लोगों ने तीन शूट किए हैं, तो वो हम तीनों रिलीज़ कर रहे हैं, और इसके डिफरेंट मूड हैं। कुणाल भाई मतलब जहाँ कुणाल गाने वाला नाम बताया वहाँ भीगे होते रहे, ऐसा लगता है रोमांस बस ख़त्म हो गया, उस पूरे अकेले गाने में पूरी टाइटैनिक समा जाती है। वहीं अगर हम बात करें दूसरे गाने की, ब्राउन नखा कत्ल करेनी तोची भाई, तो उनकी आवाज़ ओफ क्या कहना है, मतलब प्योर पंजाबी सोल प्योर गायकी, और बस अल्फाज नहीं मेरे पास। अभी अंदर दोनों झगड़ा कह रहे थे कि पहले में क्या टॉस किया जाए कि हु इज द बेस्ट? ये दोनों के दोनों हेड हैं, अगर ये ना हो तो शोले नहीं चलेंगे। ब्राउन अखा आपने टाइटल क्या सोच के रखा है? देखिए हर लोगों की आंखों में ना कुछ सवाल होते हैं, कुछ ना कुछ मायूसियाँ, कुछ ना कुछ खुशियाँ होती हैं, पर जो आंखें ब्राउन हो जाती हैं इसका मतलब कि उन्होंने सब कुछ पा लिया। इन दोनों को पाने के बाद मुझे लगता है मैंने सब कुछ पा लिया, ये दोनों और सोनिया मैम हमारी जो मॉडल हैं। लेकिन यहाँ पे जो विजय खड़ी है उन सबको तीनों की आंखें ब्राउन लग रही है, तो हम सब पा चुके हैं। हम सब क्या अच्छी बात की कि हम सब पा चुके हैं। आपका प्यार पा चुके जी सर। सोनिया जी के बारे में क्या कहेंगे, उनका पहला एल्बम? सोनिया जी का बारे में यही कहेंगे, जब हमने उनको कंपोजिशन सुनाई और हमने कहा ये कुणाल भाई गाएंगे, ये तोची भाई गाएंगे गाने, उनको उस तरह से सुनाए, उन्होंने सीधा कहा कि हमें हुमायूं यही चाहिए, अगर हमें ये नहीं तो फिर कुछ नहीं। तो उनकी मेहनत और उनकी ज़िद और उनके आगे मेरी कोशिश सब कामयाब हुई, और कुणाल भाई तोची भाई, तोची भाई कुणाल भाई। आपने सिंगर तीन लिए हैं, मॉडल तीन लिए हैं, लेकिन फीमेल एक क्यों है? हाँ ये बता दूँ मैं आपको, फीमेल क्या है ना कि
तब अपने आप में वो एक कंपोजिशन है, जैसे मैं कहूँ कि देख के तुमको दिल डोला है, खुदा गवाह हम सच बोला है, या एक तो अकबर का सलाम या मुकेश जी का गाना, एक ही गाने में तीन तीन कंपोजिशन है। उसी तरह से मेरे इस एल्बम में तीन तीन मूड हैं, कुणाल भाई हैं, तोजी भाई हैं, शाज एक नया लड़का है और बहुत अच्छा उसने भी गाया है, तो मतलब सारे मूड है इस एल्बम। आपके तीन मेन मॉडल कौन है, क्या क्या नाम है उनका? एक हमारा जो कुणाल भाई का गाना है तो उसको तो देखने के बाद लगता है कि किसी कोई भी मतलब सड्यूस हो सकता है, पहले तो सुनने के बाद ही हो जाएगा और देखने के बाद भी, ही इज़ आर्यन चौहान, और मेरे ख्याल से शायद 22 घंटा वो सिर्फ जिम में ही रहता होगा। हम सबको 6 पैक हैं, उसको 8 पैक हैं। ये जो पूरी की पूरी एल्बम आ रही है ब्राउन अखा, अब हुमायूं कबीर हमारे पुराने पहचान के हैं, हमें जानता हूँ उनको उस ज़माने से जब ये स्टूडेंट हुआ करते थे, तो बड़े ही क्रिएटिव आदमी है, म्यूज़िक में बड़ा अच्छा इनका इनकी दखल है, तो इन्होंने बहुत अच्छा म्यूज़िक उसमें दिया है। अब जो आपकी स्टार कास्ट है, ये हीरोइन यहाँ पे मौजूद है, हीरो साहब भी अभी इधर ही थे, तो मैं समझता हूँ कि यूट्यूब पे एल्बम को बनाना, उसको डालना एक बड़ा मुश्किल काम है, बड़ी मेहनत लगती है। मैंने इसके जो रशेस देखे हैं, जो इसका टीज़र देखा है, उसको देख के मैं ये कह सकता हूँ कि बड़ा खूबसूरत इसमें पिक्चराइजेशन है, कंसेप्ट अच्छा है, और इन्होंने बड़ी मेहनत से काम किया है, और मैं समझता हूँ कि इट विल अचीव गुड सक्सेस। माशाल्लाह, आप खुद एक बहुत अच्छे शायर हैं, तो इन्होंने इनके लिए आपने एक गाना लिखने की जहमत क्यों नहीं उठाई? तब ये हमारी पकड़ में नहीं थे। दरअसल उस वक्त जो है हम बहुत सीरियस इसके लिए गाने लिखने के लिए नहीं थे, क्योंकि थोड़ा सा अपना थॉट वर्ड का काम चल रहा था, तो अब क्या है कि पब्लिक के लिए जो कंजम्पशन के लिए गाने आजकल लिखे जाते हैं वो थोड़े आसान होते हैं, तो उम्मीद है कि हम जल्दी लिखेंगे और कुछ अच्छे गाने आपको सुनने को मिलेंगे। आप महाराष्ट्र गवर्नमेंट के उस ओहदे पर बैठे हुए हो जहाँ पर संगीत को बहुत कम तवज्जो दी जाती है, बट आपके बारे में कहा जाता है कि यू आर ए वेरी म्यूजिकल पर्सन। देखिए, ऐसा है कि संगीत एक कैथारसिस का काम करता है लाइफ में, और हम में से किसी की लाइफ ऐसी नहीं है जिसमें स्ट्रेस नहीं हो, परेशानियां नहीं हो, तकलीफ नहीं हो। अगर आपने म्यूज़िक को अपना लिया तो बहुत हद तक आपकी वो दुख दूर हो जाएंगे और आप एक लार्जर ह्यूमैनिटी के पार्ट हो जाएंगे, तो आप बीती जग बीती बन जाएगी। और यही वजह है कि जब भी कभी हम परेशान होते, दुख होते, तो हम म्यूज़िक सुनते हैं, फिर हमको लगता है कि जो हम पे गुजर रही है हमसे पहले भी लोगों पर गुजर चुकी है। सो मैं समझता हूँ कि म्यूज़िक हम सबको अपनाना चाहिए, ये हमारे जहन को, दिमाग को काम, कूल और सूद करता है, और हमको जीने की एक नई उम्मीद और उमंग देता है। आपके अगल बगल में दो माशाल्लाह बहुत अच्छे सिंगर खड़े हैं, एक तरफ कुणाल है, एक तरफ रुचि है, क्या कभी इनके गाने आपने सुने हैं? बहुत सारे सुने हैं, बल्कि इनके बहुत सारे वीडियोज़ अवेलेबल हैं यूट्यूब पर, तो जब भी मौका मिलता है उनको देखते हैं, और ये दोनों बहुत अच्छे सिंगर हैं। इनका गला जो है वो सही माने में सूदिंग वाला है, कि आप अगर सुनिएगा तो आपको सूद करेगा। और ये कुणाल तो मैं समझता हूँ कि 10-15 साल पहले उन्होंने पहला गाना गाया था, और वो आज तक मैं समझता हूँ इनका नाम आता तो पहले मुझे वही गाना याद आता है, तो ये ऐसा असर होता है। तोजी भाई का जो रंग है, मतलब कहाँ सूफ़ी से ले कर कहाँ आज के मॉडर्न गाने, ये जो रेंज है ना, ये बहुत एक एकम्पलिश जो सिंगर होता है, जिन्होंने बड़ी मेहनत की होती है, बड़ा रियाज किया होता है, ऐसे आदमी का है, और इन लोगों को सुन के ओरिजिनल क्रिएटिविटी का पता चलता है। तो मैं समझता हूँ कि ये दोनों, इनको बधाई देना चाहिए कि ये एक साथ आए और इन्होंने इस एल्बम में गाना गाया है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। फोटो ले फोटो जल्दी आ जाए, स्टिल अधूरा है। मुन्ना भाई कहाँ है, बुलाइए बुलाइए, इधर ले ले, मैं नहीं आऊँगा। तो फिर वही कहूँगा कि अल्फाज तो नहीं है मेरे पास, लेकिन बस चलना शुरू किया था, एक बच्चे की तरह मैं चला, जैसे एक बच्चा पैदा होता है। मैं पैदा हुआ, सबसे पहले मुझे सोनिया जी ने मेरा हाथ पकड़ा, फिर मैं भाग थोड़ा सा बड़ा हुआ तो मेरे लिरिसिस ने मुझे संभाला, फिर मैं थोड़ा सा बड़ा हुआ तो मेरे प्रोग्रामर ने मुझे संभाला, फिर मैं थोड़ा सा बड़ा हुआ तो मुझे शाविज ने संभाला, शाज ने, फिर मैं थोड़ा सा बड़ा हुआ, ऐसा लगा बड़ा हो गया, तो मुझे तोची भाई ने, नीरू ने संभाला, और जब मैं लगा मैं बड़ा हो गया हूँ, मुझे सोच समझ के बोलना चाहिए, तो मुझे कुणाल भाई ने संभाला, इन सब ने मुझे संभाला है। तो ये जर्नी बहुत बड़ी है, बट मैं वंस अगेन माइंड पावर सीकर्स और ये पूरी मेरी म्यूजिक टीम का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ।
बस ये बहुत शुक्रिया, हमें पता है, हम आपको सोशल मीडिया पे फॉलो करते हैं, आपकी एक से बढ़कर एक शायरियां हैं। तो आज मौका है, दस्तूर है, और मैं इस मौके को बिल्कुल नहीं छोड़ूंगी। एक आपकी फेवरेट शायरी हो जाए, दो से यस सुनाए, हो जाए बिल्कुल सर, अब तो दो लाइन कोई भी। आर्टिस्ट या शायर का प्रॉब्लम यह कि दो लाइन में वो बात ही पूरी नहीं करता है। सो एक नज्म के दो तीन बंद सुना देता हूँ। ये नज्म एक ड्रामे के लिए लिखी थी मैंने, जिसमें मुझे ये प्लॉट दिया गया था कि भाई हीरो एक मुल्क में, एक कंट्री में रह जाता है, हीरोइन दूसरे कंट्री में चली जाती है, और बीच में जो है एक बॉर्डर आ जाता है, ये मिल नहीं पाते। अब ये बड़ा फेवरेट सा थीम है, तो आप उसको लिखिए। तो मैंने सोचना शुरू किया कि बॉर्डर क्या चीज़ है। तो मुझे ये लगा कि हर वो चीज़ जो इंसान को इंसान से अलग करती है, वो एक बॉर्डर है। चाहे फिर वो हमारे धर्म हो, हमारी भाषाएं हों, हमारे विचार हों, हमारा क्षेत्र हो, जो भी हो, आदमी को आदमी से अलग करता है। तो उस पर ये नज्म लिखी है, इसके दो तीन बंद सुना देता हूँ। मिलने दो अब मिलने दो ना, मिलने दो अब मिलने दो ना, दिल से दिलों को जोड़ने दो ना, दिल से दिलों को जोड़ने दो ना, कलियाँ दिलों की खिलने दो ना, कलियाँ दिलों की खिलने दो ना, मिलने दो अब मिलने दो ना। एक सी रंगत एक सी बोली, एक सी रंगत एक सी बोली, एक ही मिट्टी एक सी बातें, एक ही मिट्टी एक सी बातें, एक से दिन है एक सी रातें, एक से दिन है एक सी रातें, ख्वाब भी हैं एक जैसे ही जब, ख्वाब भी हैं एक जैसे ही जब, रंग फिर उनमें भरने दो ना, मिलने दो अब मिलने दो ना, दिल से दिलों को जुड़ने दो ना। रिश्ता और नाता भी वही है, रिश्ता और नाता भी वही है, ख्वाहिश और ख्वाब दुआ भी वही है, ख्वाहिश और ख्वाब दुआ भी वही है, मायूसी आशा भी वही है, मिलने का जज्बा भी वही है, मिलने का जज्बा भी वही है, फूल और फल दरिया भी वही है, फिर ये बर्फ पिघलने दो ना, मिलने दो अब मिलने दो ना, दिल से दिलों को जुड़ने दो ना। और आखिरी बंद कि हुस्न और इश्क भी एक से अपने, अभी आप प्यार की एक गाने में देखेंगे, हुस्न और इश्क भी एक से अपने, एक सी हसरत एक है सपने, एक सी हसरत एक है सपने, खौफ और यकीन भी साथ हमारे, खौफ डर को कहते हैं, यकीन विश्वास, खौफ और यकीन भी साथ हमारे, हर सू वहशत पाँव पसारे, डर टेरर हर सू वहशत पाँव पसारे, सरहद हम दोनों को पुकारे, हाथ पकड़कर चलने दो ना।